क्या आपको भी मैसेज टाइप करते हुए या फिर कुछ भी सर्च करते हुए वो कीबोर्ड की टिक टिक साउंड सुनना पसंद है? तो चलिए आज सीखते हैं उसे अपने फ़ोन में कैसे ऑन करते हैं। सबसे पहले फ़ोन की सेटिंग्स में जाएं। सेटिंग्स में आप ढूंढिए साउंड्स एंड वाइब्रेशन। इसमें आप देखिए एक ऑप्शन होगा सिस्टम साउंड या वाइब्रेशन कंट्रोल, क्योंकि इसमें नीचे लिखा है कीबोर्ड फीडबैक। अब यहाँ से आप देखिए, क्योंकि ये फ़ोन सैमसंग का है तो इसमें सैमसंग कीबोर्ड का ऑप्शन आएगा। आप इसे एक बार टैप करें तो ये ब्लू लाइट में हो जाएगा, मतलब ऑन हो गया। तो अब आप कोई भी मैसेज टाइप करेंगी तो उसमें टिक टिक की साउंड आनी शुरू हो जाएगी। बस इतना ही सिंपल था। ऐसे ही और वीडियोस के लिए वीडियो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।